एक प्लेन को उड़ाने के लिए सबसे मोटा खर्चा उसके फ्यूल में आता है, लेकिन फिर भी पायलट्स की ऐसी क्या मजबूरी होती है जो कभी कभी वो फ्यूल को उड़ते प्लेन से ही नीचे गिराने लगते हैं। और क्या उससे नीचे रह रहे लोगों को कोई नुकसान नहीं होता? दरअसल प्लेन को उड़ाने से पहले हर प्लेन में सिर्फ उतना ही फ्यूल भरा जाता है जितना प्लेन को टेक ऑफ से लेकर फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए काफी हो। लेकिन अगर कभी किसी वजह से प्लेन को फाइनल डेस्टिनेशन पर पहुँचने से पहले ही पास वाले एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग करानी होती है, तब पायलट प्लेन का वेट कम करने के लिए एक्स्ट्रा फ्यूल को नीचे गिरा देते हैं। नहीं तो फ्यूल का भारी वेट होने की वजह से प्लेन लैंडिंग करते टाइम क्रैश भी हो सकता है। और